इस तरीके से सेटअप दिख रहा है। जो अभी येलो लाइट जल रहा है, येलो, हाँ, हल मिस्त्री है गाइस। दिखा दे तो भाई कितना तो लाइट जलता है। ये है वह क्या लिखा हुआ है, सावधान कांच का सामान हैंडल विथ केयर। तो फटाफट से जल्दी जल्दी खोलो रे। गुड मॉर्निंग यूट्यूब फैमिली। तो आज हम लोग डायरेक्ट ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं अनबॉक्सिंग से। तो अनबॉक्सिंग क्या करेंगे अभी आपको पता चल जाएगा। अभी थोड़ा देर पहले ही पार्सल भैया आए थे, पार्सल डिलीवर किया और चल गए। तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है गाइस, क्योंकि वो भी मेरा नहीं है, वो भी सुमित का ही है। देख सकते हैं अभी अभी ताज़ा ताज़ा आया है। तो आपको दिखाते हैं कि क्या है। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं, ठीक है। सो गाइस जैसे कि देख सकते हैं सुमित अभी स्टार्ट कर रहा है। क्या लिखा हुआ है, सावधान कांच का सामान हैंडल विथ केयर। तो फटाफट से जल्दी जल्दी खोलो रे। जल्दी जल्दी भाई जल्दी, हमको भी देखना है क्या है। जल्दी जल्दी। सो गाइज अभी देख सकते हैं, हमको तो देखने में बहुत ज़्यादा एक्साइटेड लग रहा है। क्या है क्या है क्या है, जल्दी जल्दी। सो गाइज बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है, और वो इंटरेस्टिंग चीज़ है दूल्हे राजा जल्दी बाजा बजा जा। जल्दी भाई जल्दी जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट। किस दिन हम मंगाएंगे गाइस, पीनट बटर के सिवा अभी तक कुछ भी नहीं मंगाया। मंगाएंगे टाइम लगेगा, और हम लोग भी ऐसे ही कुछ अच्छा चीज़ मंगाएंगे। तो दिखाते हैं आपको क्या मंगाया है हमारा राजा। ओह रिंग लाइट गाइस, रिंग लाइट मंगाया है, रिंग लाइट। और इसमें शायद स्टैंड है, स्टैंड है, हाँ स्टैंड है गाइस। तो गाइज हमको तो पता चल गया है कि सुमित क्या मंगाया है, स्टैंड मंगाया है और रिंग लाइट बनाया है, ताकि वो शॉर्ट्स शूट कर सके गाइज। उसका भी चैनल है, वो भी शॉर्ट्स बनाता है मेरा जैसे ही। तो चलिए आपको दिखाते हैं पूरा, सबको कनेक्ट कर लेते हैं, मतलब सेटअप पूरा कर लेते हैं, ज्वाइंट कर लेते हैं, और आपको दिखाते हैं कि कैसे दिख रहा है, ठीक है। सो गाइज हम लोग सेटअप उटअप कर चुके हैं। और ये रिंग लाइट क्यों लाया पता है आपको सुमित, क्यों लाया हम बता। ये रिंग लाइट सुमित लाया है पढ़ने के लिए पढ़ने के लिए नहीं, वीडियो बनाने के लिए लाया है। दिखा रहे हैं आपको, रुके। ओ रिंग मास्टर इधर देख बाबा, देख सकते हैं गाइस 7 फीट का, 7 फीट। बढ़िया से भी लाइट वाइट जलाते हैं और आपको दिखाते हैं ना सुमित। इधर तो देख यार, शर्माता है बड़ी जोर। कुछ इस तरीके से सेटअप दिख रहा है। जो अभी येलो लाइट जल रहा है, येलो, हाँ, हल्का ऑरेंज और हल्का येलो जल रहा है गाइस, देख सकते हैं। बढ़िया मंगा लिया यार सुमित, तो वीडियो बनाएगा, वो बनाएगा तो मेरा भी काम हो जाएगा, हम भी बना लेंगे गाइस। तो उसको दिखाते हैं वो क्या कर रहे हैं ए दे हम लोग का मिस्त्री है गाइस। दिखा दे तो भाई कितना तो लाइट जलता है। ये है दूसरा वाला, 1 2 3, 3 गो कलर है गाइस, 3 गो कलर। गाइस अभी हम लोग रूम को अंधेरा कर चुके हैं और वीडियो बना रहे हैं गाइस, दिखाते हैं आपको, रुके है ना देख सकते हैं गाइस, मतलब यहाँ सुमित का मोबाइल है, और रिंग लाइट उंग लाइट लगा दिया, रूम को अंधेरा कर दिया है, और ये देखिए बंदर नीचे में बैठा हुआ है पूरा गाइस कुछ इस तरीके से हम लोग ब्लॉग शूट करने आए थे, ब्लॉग शूट नहीं, शॉर्ट शूट करने आए थे सुमित के साथ। तो वही अभी शूट कर रहे थे गाइस, और देख सकते हैं, कर लेते ब्लॉग, नहीं शॉर्ट शूट कर लेते हैं गाइस। सो गाइज़ आज का पूरा ब्लॉग चल गया वही अनबॉक्सिंग और वीडियो बनाने में। तो आज उतना ज़्यादा ब्लॉग शूट भी नहीं कर पाए, और आपको ज़्यादा एंटरटेनमेंट पार्ट भी नहीं दिखा पाए हम लोग का घर में क्या क्या हुआ। सो गाइज़ और थोड़ा हाथ पैर से भी दर्द दे रहा था, तो इसीलिए हम ज़्यादा ब्लॉग नहीं कर पाए। तो गाइज़ तो अभी डिनर विनर भी कर चुके हैं। आई होप आपको भी वीडियो पसंद आया रहेगा, पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। और जाते जाते हम आपको एक बढ़िया सा क्वाइट सुना देता हूँ, अपने से बनाया हूँ, क्योंकि मैं वैसे फील करता हूँ इसीलिए अब सुना रहा हूँ। आपका माइंड है ना, वो बहुत बड़ा
क्रिएशन है, मतलब आप कुछ भी करा सकते हैं अपना माइंड से। माइंड हमेशा आपको उल्टा चीज़ करने पे फोर्स करेगा, बट आप उसमें अगर मास्टर कर जाएंगे, अपना माइंड को कंट्रोल कर लेंगे, तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हैं, कुछ भी। भले एक टाइम आएगा कि आपको लगेगा कि नहीं हो रहा, बस तुम वो विज़न देखो कि तुम कहाँ पहुँचना चाहता है। अगर तुमको लग गया कि तुम हाँ मतलब देख रहा है कर लेंगे, उसको हमेशा याद रखना और मोटिवेट रहना। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है, बाय।